ऐसे ही आप अपने घर में पक्षियों के लिए पानी और चावल के दाने रखिए। ये ज़िंदा रहेंगे तो हम ज़िंदा रहेंगे। ये हैं तो हम हैं। इनका अस्तित्व है तो हमारा अस्तित्व है। इसको बहुत मज़ा आ रहा है पानी पीने में। काफ़ी देर से खेल रही है यहाँ पे। ये देखो दूसरी वाली आ गई है अब, तो वो चली गई। इसको भी प्यास लगी है, पानी पी रही है ये भी। ओह, ये भी चली गई। इधर भी है, मेरे पपीते के पेड़ में भी है ये, पौधों में। पपीते के पौधे में ये बैठी है ये चिड़िया, प्यारी सी, बहुत खूबसूरत चिड़िया। इनको बहुत मज़ा आता है।